हाय एवरीवन, वेलकम टू इंडियन रेसिपी। आज हम बनाएंगे एगलेस चॉकलेट केक। कुछ मेरे पास है, मैं एक एक करके नाम बताता हूँ। हमने मैदा लिया 1 कप, शुगर पाउडर लिए हाफ कप कंडेंस्ड मिल्क लिए हैं, 1 कप मिल्क लिए हैं, और ये कोको पाउडर है हाफ कप, और सनफ्लावर ऑयल लिए हैं हाफ कप। इसकी जगह में आप चाहें तो बटर यूज़ कर सकते हैं। बेकिंग सोडा जो है वो 1 चम्मच से थोड़ा और ज़्यादा लीजिए, और ये बेकिंग पाउडर हाफ चम्मच से कम लीजिए। तो ये सारा कुछ आपको लगेगा केक बनाने के लिए। अब चलिए एक एक करके प्रोसेस को आगे बढ़ाते हैं। प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए सबसे पहले मैदा और शुगर पाउडर को मिक्स करेंगे बढ़िया से। तो ये दोनों को मिक्स करने के लिए ये मेरे पास एक कंटेनर है, कंटेनर आप देख पा रहे हैं। इस कंटेनर में हम पहले मैदा को डालेंगे, उसके बाद शुगर पाउडर को डालेंगे, मैदा और शुगर पाउडर डाल दिया मैंने। अब ये कोको पाउडर, ये आप देख रहे हैं मेरा हाथ में जो है कोको पाउडर है। अब कोको पाउडर को भी डाल दिए इसके साथ, और ये आप देख रहे हैं ये जो है बेकिंग पाउडर, उसको मैंने डाल दिया, और ये है बेकिंग सोडा, इसको भी मैंने डाल दिया। सारा कुछ आप देख रहे हैं कंटेनर में आ गया। अब इसको मिक्स करना है। तो इसको मिक्स करने के लिए सबसे पहले मैं ये सबको जरा सा साइड कर देता हूँ। तो बढ़िया से मिक्स कीजिए आप। बहुत बढ़िया, इसलिए इसके ऊपर ध्यान लेंगे हम। इसको आप चाहें तो दे सकते हैं, लेकिन मैं इसको देना नहीं चाहता हूँ क्योंकि ये दाना है, इसीलिए इसको मैंने छोड़ दिया। लेकिन आप चाहें तो इसको दे सकते हैं। सबसे पहले मिल्क मैं इसके अंदर ले लेता हूँ। उसके बाद जो कंडेंस्ड मिल्क इसमें मिक्स करता हूँ। मैंने सारा ले लिया। सनफ्लावर ऑयल जो है उसको भी मैं इसके साथ मिक्स कर दिया। अब ये तीनों चीज को बढ़िया से मिक्स कीजिए। ये बढ़िया से मिक्स कीजिए आप। अब इसके साथ जो आपका मिक्सचर बना हुआ है उसको धीरे धीरे डालना स्टार्ट कीजिए। साथ मत डालिए, थोड़ा थोड़ा करके डालिए।
आप देख रहे हैं पेस्ट मेरा जो है वो रेडी हो चुका है। अब इसको मैं कंटेनर में डालने जा रहा हूँ। तो ये केक का कंटेनर है। अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए मैंने क्या किया, कोई चॉकलेट है उसको आप छोटे छोटे टुकड़ों में बांट लीजिए और अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा वो जो बचा हुआ पोर्शन था पाउडर का उसको थोड़ा दे देता हूँ, थोड़ा सा डेकोरेट हो जाएगा। और ये कुछ चॉकलेट का पार्टिकल है, मैं इसको इसके साथ दे देता हूँ। अब ये जो मेरा पेस्ट है मैं पेस्ट को केक कंटेनर में डालने जा रहा हूँ। बहुत ही अच्छा बना है। ये देखिए मैंने कंटेनर में डाल लिया इसको। अब इसको माइक्रोवेव में देना है 30 मिनट के लिए 180 डिग्री टेम्परेचर में। तो चलिए अब माइक्रोवेव में इसको डालते हैं। माइक्रोवेव को सबसे पहले 180 डिग्री में प्रीहीट कर लीजिए 30 सेकंड के लिए। माइक्रोवेव जो है वो प्रीहीट हो चुका है। अब इसको खोलते हैं। मीडियम रैक आप इसमें यूज कीजिएगा। मीडियम रैक डालने के बाद इसको डाल दीजिए और कन्वेक्शन मोड में 180 डिग्री टेम्परेचर में सेट कीजिए 25 से 30 मिनट तक, डिपेंड करता है केक के साइज के ऊपर। तो मैं इसको अभी 30 मिनट जो है सेट कर दिया। 31 मिनट हो गया, इसको 31 मिनट रहने देते हैं। अब हाफ एन आवर वेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं केक कैसा बना। ये माइक्रोवेव मैंने स्टार्ट कर दिया है, अभी चल रहा है। आधा घंटा बाद हम लोग इसको चेक करेंगे। अब केक बन चुका है, तो अब केक को निकालेंगे। ठीक है, तो ये आप देख रहे हैं माइक्रोवेव जो है वो बंद हो गया है। अब केक को निकालेंगे। ये आप देख पा रहे हैं केक को। आप देख रहे हैं केक मेरा बन चुका है। अब चलिए केक को टेस्ट करते हैं। केक को टेस्ट करने के लिए एक इसके अंदर छुरी को अंदर तक डालिए। अगर केक पूरी तरह से नहीं बनेगा तो यहाँ पर आपका केक का जो मटेरियल है वो दिखने को मिलेगा। चलिए केक को आप निकालते हैं इससे कंटेनर से। अब ये केक को हम लोग निकालने जा रहे हैं। ये देखिए केक निकल गया। बहुत ही अच्छा बना है केक। और आप सॉफ्ट चेक करने के लिए आप ये देख सकते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है केक। अब देखो ये बैठ रहा है, फिर ये फूल भी रहा है। अब केक को काटेंगे हम। पार्ट में मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देखिए कितना सॉफ्ट बना है ये। देख रहे हैं। तो ये था एगलेस केक चॉको केक बनाने का तरीका। तो इस प्रोसेस में आप इजीली आधा घंटा में केक को बना सकते हैं।
बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। उम्मीद करता है वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे चैनल को, ताकि इन फ्यूचर में हम आपको नया रेसिपी देते रहें। और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और इस केक बनाने के रिलेटेड अगर कोई भी सवाल आपके मन में है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए।